नमस्कार दोस्तों, मैं प्रदीप कुमार अपने यूट्यूब चैनल चंपारण गुरु में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आप लोगों को बताने वाले हैं कि सरकार की तरफ से एक बहुत ही बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है। जो आईआरसीटीसी से जो हम ट्रेन का टिकट बुक करते थे, हम लोगों को बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ता था। हमें रेलवे स्टेशन या फिर साइबर कैफ़े वालों के पास जाना पड़ता था, या फिर अपने से टिकट बुक करते थे हम, तो आईआरसीटीसी का आईडी एंड पासवर्ड बनाना पड़ता था। तो हम आईआरसीटीसी पोर्टल से टिकट बुक करते थे या फिर रेलवे स्टेशन जा कर के टिकट बुक करते थे। और मान लीजिए दोस्तों कि जिनके पास आईआरसीटीसी का आईडी पासवर्ड नहीं बना हुआ है, या फिर वो रेलवे स्टेशन जाने में सक्षम नहीं है, उनके घर से बहुत ज़्यादा दूर रेलवे स्टेशन है, तो वो लोग टिकट कैसे बुक कर पाएंगे। दोस्तों, सरकार की एक बहुत ही न्यू अपडेट निकल करके आ रही है। जो आम नागरिक हैं या फिर जो टिकट बुक अपने से नहीं कर पाते हैं, वो बस अपने नज़दीक में जा कर के टिकट बुक कर सकते हैं। दोस्तों, इस अपडेट के बारे में हम आप लोगों को बताने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपको हम बता दें कि अगर आपने हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, और चैनल पे पहली बार होंगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइल पे सिलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि हम कोई भी नया वीडियो लेके आएँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आप लोगों को बता दें कि सरकार की तरफ से अपडेट निकल के आ रहा है कि यहाँ पे अब नज़दीक में जो आपका जो भी डाकघर है, जो पोस्ट ऑफिस है, वहाँ पे आपको टिकट बुकिंग किया जाएगा। जैसे कि वहाँ पे जो जो भी कर्मचारी वहाँ पे काम करते हैं, उन लोगों को ट्रेनिंग दिया जाएगा सरकार की तरफ से, और वो लोग वहाँ से टिकट बुक कर पाएंगे। और आप लोगों को बता दें कि अगर आप टिकट बुक करवाने जाते होंगे स्टेशन पे, तो हाथ से पैसा देना पड़ता है, लेकिन यहाँ पे आप लोगों को हाथ से नहीं, यहाँ से मोबाइल के ज़रिए आप पैसा पे कर सकते हैं उनके अकाउंट में। ये सुविधा वहाँ पे रखा गया है पोस्ट ऑफिस में। हालांकि ये सर्विस जो है अभी पोस्ट ऑफिस में प्रोवाइड नहीं किया गया है, लेकिन ये सर्विस बहुत जल्द ही आने वाला है। डाकघर में आपका पोस्ट ऑफिस है, वहाँ से टिकट आप आसानी से बुक करवा पाएंगे। दोस्तों, आप लोगों को बता दें कि सरकार की ये बहुत बड़ी अपडेट निकल कर के आ रही है, इसलिए कि बहुत सारे लोग जो हैं टिकट बुक करवाने जाते थे तो उन लोगों को बहुत परेशानी का सामना करना पड़ता था, क्योंकि घर से बहुत दूर रेलवे स्टेशन होने के कारण वो लोग वहाँ पे नहीं पहुँच पाते थे, और साइबर कैफ़े वाले के पास टिकट बुक करवाते थे, और वो लोग थोड़ा चार्ज भी ज़्यादा लेते थे, साइबर कैफ़े वाले लोग। तो आप लोगों को ये अपडेट कैसा लग रहा है, आप हमें कमेंट करके बताइए। और हमारे इस यूट्यूब चैनल पे अगर आप नए होंगे तो हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइल पे सेलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि हम कोई भी नया वीडियो लेके आएँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो दोस्तों, चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।